नदी से डेड पड़ा है, अगर पानी आएगा तो सबको फायदा होगा, चाषबास हो सकता है। क्यों डेड पड़ा है नदी? पानी का फ्लो बंद कर दिए हैं आयतपुर के पास। बेपार कर धरी पार माछ धरुलु आगे आम नई पानी था माछ धरुलु ए नई पोती होगा दल होगा माछ धरु केमती। It has been closed in 1952. Of course, it has prevented the flood, but then if they could have put a channel there, the river would have flown also. By this, they have almost killed the river. Now, I feel that government should undo the injustice done to the river and the villagers living across the river. They are going for a survey of the entire course of the river, and after that they will take a decision as to whether to open up the mouth of the branch Sukpaika, and if at all it is to be opened, what are the possible consequences of that, and how to prevent the consequences, that would be also worked out. आमर देह मुंड खराब होपर गोटे गोरु गाई पा पाऊना गाधे को आम पा पाऊनु आम आराम से गाधोलु ये करूँ सब करूँ आम भारी हैरान हो। रोग बाग कौन हो? रोग हो मशा बहुत मशा हो जंगल हो मशा हो मशा फाइलिरा सब हो गोरु गाई फाइलिरा एक 1000 टंका गोरु गाई फाइलिरा इंजेक्शन ना जन्म ठू मृत्यु जाके पानी दरकार पानीर कार्यकलाप अपरिष्कार होबारु पानीर व्यवहार हो पारु नहीं सब तो पड़ी अपरिष्कार है आउ पाइका नदीटा जो ब्लॉक होगा द्वारा आमर फेब्रुआरी मासरू ट्यूबवेल सुखी जाऊँ पानी आम पाइपारूँ एंटायर ग्रामवासी तापर गाधेवा आउ जो दल होटा अपरिष्कार से पानी हो पड़ी रही आ द्वारा मशा माछी एगुड़ा सब रोगाक्रांत लोक मैंने होटा जदि खोली दि जाए किसी असुविधा नहीं। छत्तीसगढ़ तो डैम हो जाइए पानी छाड़ूनी यही खरा दिने जो पानीटा जो वर्षा दिने आसो सीटा ये किछि किछि खाल खोलारे रहीगले लोक उपकार पाए। अपरिष्कार है जीव जंतु आ पानी दवा खाई पाइले नहीं मनीष चाषबास कर पाना पानी टुए बात बुढ़िया सुविधा गोरु गाई चढ़ुं पानी पीवा पानी पाऊना आम गाधे पीवा असुविधा ये सब असुविधा हो।